चलिए भगाइए, हॉर्न दे के निकालिए। भगाइए। चलिए मेरे घर तक पहुंचा दीजिएगा। चलिए, जैसे चलना, उधर चलिए तो उधर चल सकते हैं, तो सीधा चला या सीधे जा सकते हैं। चलिए सीधे चलिए, फिर उतना दूर सबको पैदल आने का मन करता है। टहल लीजिए उतना। चलिए स्लोली स्लोली सीधा रखिए।